सर आपको वहाँ देखना पड़ेगा स्क्रीन पे, यहाँ पे नहीं आप स्क्रीन देख रहे हो हाँ या राइट तो मुझे वहाँ देखना, तो वो नॉर्मली मैं स्क्रीन मोड़वा लेता हूँ तो हाँ वो मेरा आई कांटेक्ट हो जाता है। ठीक है चलो जी सर बोलेंगे रेडी। तो वेलकम टू द ANI। सो सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे आपकी पूरी बॉलीवुड जर्नी, वेर यू फ्रॉम स्टार्टेड, और पहले से ही मतलब इतने सिंगर बनने का शौक था बचपन से या कुछ और सोचा था? बचपन से तो आई वांटेड टू बिकम अ पायलट यू नो, एंड पढ़ाई में भी बहुत अच्छा रहा हूँ मैं। सॉरी मैं इनको देख रहा हूँ, कोई बात नहीं चलेगा चलेगा एक बार चलेगा दोबारा? ये स्टार्ट है। ठीक है डन। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, आप लोग आए। एंड बचपन से मेरे को पायलट बनना था, मेरे को पायलट बनने का बड़ा शौक था, और आई वॉज रियली गुड एट स्टडीज एज वेल, यू नो पढ़ाई लिखाई में काफ़ी शार्प माइंडेड रहा हूँ। सिंगिंग और म्यूज़िक इंट्रैक्शन विद इंस्ट्रूमेंट्स, ये मेरा गुरुद्वारे में शुरू हुआ जब छोटा था। तो बड़ा शौक था गुरुद्वारे में तबला बजाने का, शब्द कीर्तन गाने का, और तब से ये म्यूज़िक का मेरा जर्नी शुरू हुआ। एंड इट्स अ मिरेकल दैट म्यूज़िक ऑलवेज कम्स टू मी। मैंने मुझे सिर्फ रिदम आता है, मुझे तबला बजाना आता है, ढोल ढोलक बजाना आता है, बट मेलोडी में मेरे को कुछ नहीं आता, जैसे कीज बजाना या गिटार बजाना, बट द एक्चुअल मेलोडी इट कम्स टू मी, यू नो इट हैपेंस नेचुरली। So when you get a first chance to sing in a Bollywood, what was that moment? Well, I think I cannot talk about the moment, yeah. Because I've released a lot of songs, not a lot, but around 4 songs in London, okay. And I used to do it as a hobby. Okay. You know, all my friends and my family, they used to get happy, and har Diwali pe main gana release karta tha. Yeah. So karte karte, I mean, jab aapki kismat mein upar wale ne kuch likha hota hai, and you really take it seriously and you're really dedicated to it, it happens, you know, and law of attraction works for you. So meri feeling for the first song when I released in London, meri feeling for GFBF in Bollywood, it's exactly the same. Ye opportunity bahut badi thi, extremely big opportunity. Logo ko shayad kai saal lag jate jab mujhe kuch hi mahine lage us maqam tak pahunchne pe, but I believe that the God's being very kind to me, you know. So the feeling was amazing, meeting Ramo sir for the first time, meeting Bhushan ji for the first time, meeting Jacqueline and Suraj for the first time, and then becoming buddy with them, you know. So shuru se shuruaat career ki thi as a lyricist, to chote mote sher shayari jo hote hain, you know, wo likhta tha. To fir studio mein lock hona shuru hua hum log London mein. I started writing for some Punjabi singers, then लिखते लिखते जिसको मीटर फिल्टर हम बोलते हैं बॉम्बे में, वो मेलोडी का मीटर फिल्टर भी देने लगा। तो मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं कैजमैन, लंदन से हैं, और उन्होंने बोला गुरिंदर व्हाई डोंट यू ट्राई एंड सिंग, तो उनके साथ एक गाना मैंने किया था और वो दैट बिकेम ह्यूज। सो तब एक कंपोजर का भी जन्म हुआ, यू नो आई रियलाइज ओके आई कैन कंपोज, यू नो, बट singing and composition, I think they both just came to me, you know, it happened naturally. So how you get that project, that BF girlfriend, GFBF? Yeah GFBF maine Alan ke sath banaya tha, Alan ne music kiya uska, okay. Jo production hai wo Alan ne kiya hai, aur Alan ke phone mein uski girlfriend ka call aaya, aur actually no Alan ko nahi aaya tha. One of my friend, I don't remember कौन सा दोस्त है मेरा, उसका फ़ोन बजा, एंड उसी दिन मेरे को स्टूडियो जाना था, और उस पर लिखा हुआ था GF। मैंने वो भाई what do you mean GF, माई गर्ल फ्रेंड, तो मेरे को उसके फ़ोन पर क्या लिखा हुआ, कहता BF। I said alright, I wrote a note there, okay, this is a good topic to talk about, okay. तो then I went to the studio and हम लोगों ने थोड़ा jam किया, and I came up with the idea of GFBF, you know. I said Alan, what do you think about GFBF? And I, good idea, but depends what you compose on it, you know. So I said Alan, kuch chords wagera bajaye, to then ekdam se chorus aaya gaane ka ke
मैं तेरा बेबी तू मेरी, तेरी आंखों में मैं खो जाऊँ, एंड देन जी एफ बन जा मेरी जी एफ. सो दिस इज हाउ इट हैपेंड. एंड देन जब मैं मुंबई आया फॉर द फर्स्ट टाइम, तो मैंने कहीं ना कहीं से रेमो सर का नंबर अरेंज किया ना. आई कॉल्ड रेमो सर, सेड सर आई हैव अ कपल ऑफ सॉन्ग्स फॉर यू, यू नो. आई सेड ओके कम. सो आई वेंट एंड आई प्लेड इन द सॉन्ग. आई सेड लुक, आई डोंट नो व्हेन दिस गोना हैपन एंड हाउ दिस गोना हैपन, बट आई प्रॉमिस यू दिस विल हैपन. एंड देन कुछ ही टाइम में मुझे भूषण जी का कॉल आता है और भूषण जी बुलाते हैं और बोलते हैं लेट्स डू दिस टुगेदर, यू नो. सो दिस इज हाउ इट, दिस इज हाउ द मिरेकल हैपन इन माई लाइफ. एल्बम बनाने के बाद फिर आपने अनप्लग भी बनाया. रिसेंटली आई हैव सीन इन द दैट कश्मीरा शाह ट्रेलर लॉन्च या द वीडियो प्लेस. जी या आई हैव सीन. आपने देखा कि मैंने कश्मीरा के साथ डांस किया? या आपने देखा मेरे अंदर गट्स है? या आई मीन सी व्हाट हैपेंड इज बिकॉज़ अ लॉट ऑफ पीपल गॉट कंफ्यूज्ड. या गुरिंदर सिंगाल इज अ म्यूजिक डायरेक्टर ऑफ द सॉन्ग. आई कंपोज्ड इट. देन आई वाज आल्सो द लिरिसिस्ट ऑफ द सॉन्ग एंड द वॉइस ऑफ द सॉन्ग, जो ज़्यादातर लोगों को नहीं पता था. तो मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं फैज़ल भाई, फैज़ल मियाँ. तो हम ऐसे ही बैठे हुए थे तो उन्होंने बोला यार गुरिंदर माय माय किड्स एंड माय नीसीज एंड नेफ्यूज आर दे लव योर वॉइस. आई सेड डू दे इवन नो हाउ डू आई लुक? तो उन्होंने बोला दैट आई डोंट नो. देन ओके दैट्स अ लिटिल लॉस फॉर मी बिकॉज इफ पीपल डोंट नो द फेस ऑफ द वॉइस इट्स नॉट एज बेनिफिशियल. तो इज अ रियली गुड डायरेक्टर. तो उन्होंने बोला चलो एक काम करते हैं लेट्स शूट इट, यू नो. एंड हम लोगों ने जीएफ जीएफ अकूस्टिक शूट किया. एक बहुत सुंदर सेट बनाया उन्होंने और द होल आइडिया वाज दैट द सेट हैज़ टू बी सो बिजी एंड विल कीप अ ब्लैक एंड वाइट ड्रेस्ड अप सरदार जी देयर एंड लेट हिम डू व्हाट ही कैन डू व्हाट ही कांट, यू नो. सो इट वाज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस अकूस्टिक. हम लोगों ने कहा आई होप यू गाइस लाइक्ड इट, यू नो. इट्स इसमें कोई बीट नहीं है, अकूस्टिक भी नहीं है टू बी वेरी ऑनेस्ट. अनप्लग्ड एकुस्टिक नहीं है वो, बट इट्स अ मच सिंपलर वर्जन ऑफ जी एफ बी एफ. इसमें सिर्फ गिटार है और हल्के फुल्के से कुछ पैड्स हैं और यू नो आई डोंट नो द व्हाई दे वर्ड अनप्लग्ड, बट इट्स नॉट अनप्लग्ड, यू नो. आई हैव सीन द वीडियो, मतलब बहुत एंजॉय हो रहा था ऑन लोकेशन शूट पे अनप्लग्ड वीडियो में मैंने जब देखा. तो हाउ वाज द ऑल एक्सपीरियंस? यार इट वाज फन, यू नो. मैंने कुछ भी अब तक मैंने जो भी किया लाइफ में I only did it for the sake of enjoyment. मुझे अच्छा लगता है, मुझे सुकून मिलता है, मुझे वो काम करने के बाद अच्छी नींद आती है. सुबह उठता हूँ तो दिमाग में ये नहीं होता कि ओह इसका पैसा देना है या उससे पैसा लेना है. I don't do music for the sake of money, you know. I only focus on a good project. I always focus on कि किसी का दिल नहीं दुखाना. Always focus on कि किसी का बुरा नहीं करना. Just focus on what I am here for, you know, and what I enjoy. तो ऊपर वाला मेहरबान है, वो melodies भी दे देता है, वो hook lines भी दे देता है, वो एक गले में बरकत भी दे देता है. And I think it only happens जब आपकी नीयत साफ हो, आपका मन साफ हो, क्योंकि you are the chosen ones. हर कोई music नहीं करता. 1.25 बिलियन पॉपुलेशन है इंडिया की, लेकिन उनमें से कुछ गिने चुने लोग हैं जो हमारी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं. सो आई बिलीव दोज आर द ब्लेस्ड वन. कोई भी म्यूजिक डायरेक्टर हो, फ्रॉम साजिद वाजिद भाई टू प्रीतम दास टू एनी बडी, यू नेम इट, दे आर ब्लेस्ड. दे आर एंटरटेनिंग मोर देन 2 बिलियन पीपल इन दिस वर्ल्ड. तो वो दे आर ब्लेस्ड. सो आई फील लाइक गॉड हैज़ बीन काइंड टू मी एंड इसीलिए वो इतनी अच्छी अच्छी मेलोडीज दे देते हैं मेरे को. बट सेट पे तो हम लोगों का एक अलग ही नज़ारा रहा. आई एम अ बिगेस्ट प्रैंकर, यू नो. इतने प्रैंक्स किए मैंने वहाँ पे. फैजल भाई डर गए 2 बार, यू नो. तो इट वाज फन, यू नो. एंजॉयमेंट के लिए किया तो इसीलिए अदर पीपल आर एंजॉयिंग इट. तो फैजल भाई ने पहले बोला यार वी डोंट वांट टू सी यू एक्टिंग, वी वांट टू सी यू एंजॉयिंग. डील हाई फाइव बिकॉज दिस इज व्हाट आई एम हियर फॉर. बी अ पंजाबी इज नेसेसरी टू बी अ सिंगर और रैपर? ऐसा कुछ? ऐसा कुछ नहीं है सर, यू नो. ऐसा बिल्कुल कुछ बात है नहीं. अब हमारे नहीं, हमारे बंगाली भी बहुत हैं. हमारे अरिजीत इज द बिगेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ पंजाबी एंड बंगाली बोथ, यू नो. सो आई बिलीव बीइंग इंडियन इज द बिगेस्ट ब्लेसिंग देन एनीथिंग एल्स, बिकॉज वी हैव एन ऑप्शन ऑफ लर्निंग अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ लैंग्वेजेस, अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ म्यूजिक स्टाइल्स.
लोगों को अलग अलग कंट्री में म्यूजिक कल्चर होता है, हमारा अलग अलग सिटीज में म्यूजिक कल्चर है. सो देयर इज लाइक सो मच ऑप्शन फॉर अस, यू नो. जरूरी नहीं है कि वी ओनली फोकस ऑन R&B हिप हॉप. आई मीन देयर आर सो मेनी डिफरेंट वेज ऑफ डूइंग म्यूजिक. अभी हिमाचल का अलग स्टाइल है, बंगाल का अलग स्टाइल है, केरला में अलग है. तो इट्स ऑल अराउंड यू, एवरीथिंग इज अराउंड यू. तो मुझे नहीं लगता कि बींग पंजाबी यू बिकम अ म्यूजिशियन, यू नो. ऐसा ना हो कि कल से दिल्ली के जितने भी कपल है हु वांट देयर किड्स टू बिकम सिंगर और म्यूजिक वो सब पंजाब शिफ्ट हो जाए. सो मैं ऐसा बिल्कुल नहीं बोलूंगा, यू नो. एल्बम लॉन्च होने के बहुत सुपर डुपर हिट रही है, बहुत अप्रिशिएशन मिला है, तो व्हाट इज द बेस्ट कॉम्प्लीमेंट यू गेट टिल नाउ? बेस्ट कॉम्प्लीमेंट वाज फ्रॉम माय फैमिली एंड ऑल दे सेड इज वी आर प्राउड ऑफ यू एंड स्टे फोकस्ड. अपनी फैमिली को प्राउड करना मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, बिकॉज आई एम द यंगेस्ट किड इन द फैमिली एंड दे ऑलवेज बिलीव्ड इन मी, यू नो, ऑलवेज सपोर्टेड मी. सो यस. एंड इन बॉलीवुड फ्रेटर्निटी रेमो सर, ओके, तू फाड़ देगा, तू यू विल बिकम बिग. आई टेक दैट एज अ ब्लेसिंग एंड ही इज माय गॉडफादर. सो ही ऑलवेज सपोर्ट्स मी. And he's got an ear for good music, you know. He's very honest. ऐसे कई गाने जो मैंने उनको play किए, he said no. You know, he did not say. Remo sir ने देखे आपके unplugged जो आपने play किए. Yes, he has seen it. So what was the experience? Well, he said you have an actor inside you. तो मैंने उनको बोला ठीक है, flying jet 2 में मैं आता हूँ. So no, I mean he always. He's a fantastic human being. I think somebody who will advise you for a better tomorrow. Yeah. You know. Meeting Remo sir is something else. You know, he changed my vision. He changed. I mean, I've learned a lot from him. You know, even though when we were on the set of GFBF, the energy he has and how he got his team together and. कितने सालों से सब उनके साथ. दैट्स अ लेसन फॉर मी, दैट हाउ टू गेट माय टीम टुगेदर एंड देन हाउ टू मेक श्योर दैट वी वर्क फॉर नेक्स्ट 30 इयर्स और 40 इयर्स और रेस्ट ऑफ आवर लाइफ टुगेदर, यू नो. सो दैट्स अ बिग लेसन फॉर मी. एंड यू आल्सो एक्ट इन दैट एल्बम आल्सो, आई हैव सीन. यस, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू एक्टिंग. नो, इट्स एज आई सेड, यू नो, अगर मैं वो एक्टिंग सोच के करूंगा तो नहीं हो पाएगा. ओके, एक्टिंग सोच के करूंगा तो बिल्कुल नहीं हो पाएगा, या म्यूजिक डायरेक्टर तो कोशिश करूंगा तो नहीं हो पाएगा. You know, आपको just take it as a class, you know, आप सीख रहे हो. I mean, ऊपर वाला, मैं हमेशा यही बोलता हूँ कि जब उसकी नज़र हो तो बेअसर में भी असर हो, you know, तो उसकी नज़र है, you know, have faith in God, you know. First time you work with Jacqueline and Surat, so how's the experience? Is fantastic. Okay. Fantastic. Like they are fun lovers. Okay. You know, इतनी energy, इतना positive attitude. ये देखना कि मैं नया हूँ इंडस्ट्री में, तो वो कंफर्ट लेवल देना मेरे को. सूरज भाई मेरे को अपनी वैनिटी में लेके जाते थे, चल गाने सुनाओ और गाने सुनाओ और क्या गाने हैं. तो देन जैकलिन, वी डब जैकलिन, तो शी नेवर मेड मी रियलाइज दैट शी इज़ अ सुपर स्टार एंड आई एम अ न्यू कमर. शी ऑलवेज ट्रीटेड मी लाइक अ बडी, यू नो. तो आई थिंक इट्स अगेन, आई रियली वांट टू थैंक देम फॉर टीचिंग मी सो मच इन अ वेरी शॉर्ट टाइम. दो लाइन सुनना चाहेंगे आपसे, आपके व्यूअर्स को. जरूर जरूर. गिटार के साथ नहीं. It means you get a big break from Remo sir. That's मतलब Remo sir ने आपको एक big break दिया है. Yes, and the reason behind it is Remo sir. Okay. If you want, I can call the guitarist. No, it's okay. You can sing. नहीं वो मैं अलग से लूँगा. Okay, हाँ मतलब अलग visual. ठीक है ठीक है ठीक है. तो अभी. गाना. Okay, so. this is for all the girls from my side and for boys who love somebody and they don't know how to impress them.
download the song, make a little collage, WhatsApp it to them. I would do this. मैं तेरा बेबी तू मेरी तेरी आंखों में मैं खो जाऊं सांसों में बसी है तू ही मेरी बाहों में आ देर न कर कम ऑन आई वांट टू टेक यू अप एंड डाउन राउंड एंड राउंड सारी रात रहूं मैं तेरे साथ देन हैंग अराउंड GF G G G G F बन जा मेरी GF G G G G F तू ही मेरी GF G G G G F BF मैं तेरा तू मेरी GF. So how you celebrate your Diwali? I always celebrate it with my family. We don't believe in a lot of patakas and noise pollution. We always avoid that. So अपनी फैमिली इकट्ठे होते हैं हम सब गुरुद्वारे जाते हैं फिर घर आते हैं यू नो वी प्रे फॉर एवरीबडी बिकॉज नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाने सरबद्दा पला तो सबका भला मांगते और आने वाला कल हो जो वो और अच्छा हो ये मांगते हैं और अपने कल्चर के साथ जुड़े रहें यू हैव नॉट रियलाइज कि आई लिव माई लाइफ इन लंडन पर मुझे हिंदी बोलना पंजाबी बोलना बहुत पसंद है तो अपने कल्चर के साथ जुड़े रहना हम लोगों को बहुत पसंद है तो दिवाली पे हम लोगों को यही होता है कि सब इकट्ठे होते हैं घर में यू नो और दिए जलाते हैं खाना खाते हैं यू नो म्यूज़िक इज पार्ट ऑफ द फैमिली तो सब गाते हैं यू नो सो दैट्स हाउ वी सेलिब्रेट सो व्हाट इज द फर्दर फ्यूचर प्लान फॉर यू बी हैप्पी ओके डू अ लॉट ऑफ म्यूज़िक यू नो वर्क विद द बिगेस्ट पीपल the nicest people you know bring new voices to the industry as a music director bring new lyricists to the industry bring a new team introduce the new generation you know to ye aim hai you know yahi plan hai mera I'm also always searching for new voices new talents you know kyunki main khud kam gaata hu I don't prefer singing every song that I do. Yeah. What do you think? Who is the best singers in a Bollywood nowadays? सब अच्छे हैं यार. You know, हर बंदे का अपना एक field है. Arijit भाई, he's a genius. Then we have Benny. Then we have Ash King. You know, there are so many. You know, it just depends कि आपको दिए हुए गाने के साथ आप कितना justice करते हैं. You know, for me, a good singer, a great singer is कि वो समझ पाए गाने का feel क्या है, music director की demand क्या है. Overall, how to make that song fully fun and enjoyable. सुनने वाले को मज़ा आना चाहिए वो फीलिंग होना चाहिए गाने में क्योंकि आज की डेट में टेक्नोलॉजी कैन मेक यू सिंग बट टेक्नोलॉजी कैन नॉट ब्रिंग फीलिंग्स इन यू और इन योर वॉइस तो वो बहुत ज़रूरी है. आई मीन आई लव एवरीबडी. एक का नाम लूँगा तो बाकी मेरे साथ काम भी करेंगे. ऊपर वाला कब किस पे कैसे मेहरबान हो यू नेवर नो कल को आप मेरे को बोलोगे आई एम अ लिरिसिस्ट आई से काम मैं अपनी लाइफ के 2 घंटे आपके साथ लगाऊंगा कुछ बना तो ठीक नहीं बना तो एक्सपीरियंस आ जाएगा. थैंक यू सो मच फॉर टॉकिंग दिस. थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी. थैंक यू सो मच. एंड जीएफबीएफ के लिए मैं बोलना चाहूंगा आपको कि एकॉस्टिक सुनो. एकॉस्टिक नहीं है वो. आपने देखा ना. थैंक यू सो मच. तूतिया द टाइटल सॉन्ग वाज रियली हिट एंड लॉट्स ऑफ एप्रिसिएशन गेट फॉर दिस सॉन्ग. तो क्या कहना चाहेंगे आपका सॉन्ग इतना हिट गया है और बैक टू बैक दो सॉन्ग. सो व्हाट यू वांट टू से. आई मीन इट वाज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस. जब मुझे शब्बीर भाई का कॉल आया कि गुरिंदर हम लोगों को ये गाना क्रैक करना है और मैं आ रहा हूँ तो मैंने कहा ठीक है. तो शब्बीर भाई बहुत अच्छे अच्छे गाने लिखे उन्होंने. जुम्मे की रात है, चुम्मे की बात है, बहुत बड़े बड़े गाने लिखे हैं. तेरी मेरी तो मैंने कहा ठीक है भाई. तो वो लोग आए तो इतने में सोनू भाई का फ़ोन आया बोलो कि मैं भी आ रहा हूँ. सो हैविंग शब्बीर भाई, सोनू, सूद भाजी एंड द होल टीम, प्रोड्यूसर साहब भी बैठे थे सब. तो
वहीं पे हम लोगों ने ये गाना साथ ही साथ हम लोगों ने कंपोज किया, साथ ही साथ शबीर भाई ने लिखा, नवराज ने बहुत अच्छा गाया है, यू नो नवराज हंस मेरा भाई है. तो मतलब इट हैपन एज आई सेड, क्योंकि हम इंजॉय कर रहे थे उस मोमेंट. तो सोनू पाजी को बड़ा पसंद आया, बोला हम तो इसी से इसी मेलेडी के साथ जा रहे हैं. और फिर आदि भाई ने, आदित्य देव भाई ने बहुत अच्छे से उसका प्रोडक्शन किया, साउंड प्रोडक्शन. तो इट वॉज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस. आई मीन आफ्टर GFBF लोगों को ये देखने को मिला कि ही इज़ नॉट जस्ट एन R&B हिप हॉप गाय, ही कैन वर्क विद पंजाबी और बॉलीवुड साउंड टू. तो इट दोनों अलग अलग कंट्रास्ट हैं, यू नो. तो इट वॉज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस, बैक टू बैक दो ऐसे गाने जो लोगों को एक एक लिसनर्स को लगता है कि अच्छा इसको ये कलर भी है, इसका ये कलर भी है. सो आई थिंक इट वॉज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस, मज़ा आ गया. मतलब पहले जैकलीन, नाउ तमन्ना, प्रभु सर, यू नो, आई मीन पहले रेमो सर, फिर प्रभु देवा सर, यू नो. तो आई थिंक मेरी किस्मत में बड़े बड़े डायरेक्टर्स एंड बड़े बड़े एक्टर्स लिखे हैं ऑलरेडी. तो आई एम वेरी थैंकफुल टू गॉड एंड माय पेरेंट्स फॉर ऑल देयर ब्लेसिंग्स एंड जितने भी मेरे वेल विशर्स हैं, मेरे कजन्स एंड एवरीबडी इन माई फैमिली. दे ओ एवरी टाइम आई स्पीक टू देम, यार तू चिंता मत कर, तेरा काम हिट है बॉस, यू नो. बड़े बड़े प्यार से बोलते हैं. तो आई एम वेरी थैंकफुल टू गॉड एंड माई फैमिली फॉर एवरीथिंग, यू नो. इट्स एन अमेजिंग एक्सपीरियंस यार, मज़ा आ गया. थैंक यू भाजी, थैंक यू सो मच. मैं तेरा बेबी तू, बेबी तू मेरी. पीछे जा, रेडी. मैं तेरा बेबी तू मेरी, तेरी आंखों में मैं खो जाऊं, सांसों में बसी है तू ही, मेरी बाहों में देर न कर. Come on, I wanna take you up and down, round and round. सारी रात रहूं मैं तेरे साथ and hang around. G, बन जा मेरी GF, तू ही मेरी GF, G, मेरी GF. La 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 la. GF, ban ja meri. Ha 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 ha.